We are going to see questions on parallax, volumetric method, then accuracy and precision, then the calculation related to errors such as relative error, percentage error, absolute error. All these topics are going to be discussed in the format of question solving, and this is the chapter which we are going to see, that is units and dimension. First question, the sun's angular diameter is measured to be 1920 seconds. Okay, the double line indicates the seconds. The distance d of the sun from the earth is given over here. Okay, so find the diameter of the sun. So there are two objects given. First, they have given the sun. Second, they have given the earth. Okay, so we try to understand that the diameter of the sun, angular diameter. What does angular diameter mean? Means an angle theta is extended. Okay, suppose this is the sun, okay, and this is the earth. We consider the sun to be in this format. We take a circular format, a bit circular, and diametrically opposite ends are subtending an angle given over here. This is phi. The value of this angle is given as 1920 seconds. Later on, they have given that the distance d of the sun from the earth is, so this distance d is given as 1.496 × 10⁻¹ meter. This is the distance. Later on, they are asking us to find the diameter of the sun, so this is needed to be found. So we'll label it as small d. We know angle is nothing but arc length upon the radius. Okay, so phi will be equivalent to, or we can also find it by the direct value, that is phi will be d divided by capital D. Now we know that we basically have to find the value of d. Over here, rest all terms are known to us except for the value of d. So by putting d on one side, we write d is equals to d multiplied by phi. The value of d is substituted here, 1.496 × 10⁻¹ meters multiplied by the value of phi. See, they have given us in seconds. We basically need the value in radian. So the seconds is converted into, first it's converted, 1920 seconds is first converted into degrees by dividing it by 3600. This is in degrees, and this degrees value is converted into radian by multiplying it by pi by 180 radians. So I'll show the conversion. See, we know 1 degree will be 60 minutes, which is 3600 seconds. So we here they have given in seconds, so we need to convert in degrees. So we divide by 3600. Later on, this we got in degrees, we need it in radian. So for radian, we know 180 degree is pi radian. So 1 degree will be pi by 180 radian. So that degree is replaced by this value, pi by 180. Now we got the entire value of phi, which we will substitute over here. And then we can solve it to find the value of d as 1.39 × 10⁻¹ meters. Next question. The moon which is there is said to be observed from two diametrically opposite points A and B, which are present on the earth. So here they have mentioned diametrically opposite points present on the earth. So we'll make the earth, then we'll draw its diameters. We'll mark the opposite ends as A and B. Later on, we see that the moon is observed. So this is moon, okay? It's in this format. And over here, one observatory is held, here one, and both the observatories are watching at this point. That is the moon.
Okay, this is the common point. The angle theta subtended at the moon, okay, by the two direction of observation is given as 1 degree 54 minutes. So basically this angle which they are subtending over here, this is 1 degree 54 minutes. Given the diameter of the earth is 1276 into 10 to the power 7 meter. So this is the diameter of the earth. Here they have given this value 1276 into 10 to the power 7 meters. Next is compute the distance of the moon from the earth. So we need to find this. That is capital D needs to be found out. They have given small d. Now we will write the formula. Phi will be equivalent to small d upon capital D. Okay. Capital D has to be found out. We will write it as d upon phi. Now one important thing that over here occurs is conversion. Basically they have given us the angle in degrees in minutes. Okay. See, 1 degree we'll leave it as it is. First we'll convert 1 minute, 54 minute into degrees. So 54 minute is converted into degrees in the format 54 will divide by 60. Okay. We'll add both of them. This is also come in degrees. Both are in degrees. We add them. Later on, this entire term is in degrees. We need to convert it into radian. So we saw just now that for radian, we need to multiply by pi by 180. And the entire term now is said to be in radians. So this is the value of phi, which we will substitute. The value of d given, that is 1.276 into 10 to the power 7 meters. On solving, basically we find the value as 3.84 into 10 to the power 8 meters. So this was the method through which we had to solve. Only thing was conversion of degree and minutes into radian entirely, okay? And this addition is important. We add both after conversion to degrees. Next question. The nearest star to a solar system is 4.29 light years away. Okay. How much is this distance in terms of parsec? So we need to just write 4.29 light years into parsec. So we know that the conversion of light years into parsec is nothing but 1 parsec will be equivalent to 3.26 light years. So similarly, they have given 4.29 light years. So 4.29 light years will be equivalent to how many amount of parsec? We'll consider it as x. On cross multiplying, we find that the value of x is equivalent to 4.29 divided by 3.26 parsec. So this was the answer of the first part of the question. So we got the answer of this part. Next, they are asking how much parallax, okay, parallax means the angle, okay, phi, would this star, which is named as Alpha Centauri, show when viewed from the two locations of the Earth, which is 6 months apart in its orbit around the Sun. What does 6 months apart indicate over here is basically diametrically opposite points, this and this point, okay, and here it's subtending a parallax. So we consider this angle as phi. This is the Sun. This is the Earth about which they were talking. Okay. They are saying that what is the value of phi? Basically, we got to know that phi, which is the, otherwise we can divide this into two parts. This is theta and this is theta. And both together are said to be phi. So here the theta value which is there is nothing but 1 second for d equivalent to 1 parsec. See, basically they have given that according to the definition of parsec, okay, the angle which is subtended is 1 arc second, okay. When the distance between the Earth and the Sun is 1 parsec. Now they have given that this is known from the definition. From definition, we write first.
Now, from the initial part of the question, we found that 1.32 per sec. When we solve this, right, we get 1.32 per sec. See, then 1.32 per sec will subtend theta equivalent to what? Okay, by cross multiplying these values, we find the value of theta as 2.64, okay, divided by 2. Otherwise, we can directly write or phi will be equivalent to 2.64, which is nothing but 2i's of theta. So this was the value that we had to find out. However, basically what we did was this, originally the definition of parsec stated this. And we had one value from parsec. So immediately we can find the angle theta. Okay. And we need to find the value of phi. So phi is nothing but twice of the theta value. That's why it came as 2.64. So this was the way which we had to solve. The next question. A laser which is there is used as a source of light to measure the distance between moon and the earth. So yahan pe moon hai. और यहाँ पे अर्थ है, ओके? अ लेजर बीम्ड एट मून मतलब मून के ऊपर लेजर डाला है, ओके? इन दिस डायरेक्शन लेजर इज पुट, टेक्स 2.56 सेकेंड्स टू रिटर्न आफ्टर रिफ्लेक्शन फ्रॉम द सर्फेस ऑफ द मून, मतलब रिफ्लेक्ट होने के बाद, ओके, मून पे जाके गिरा, ओके, गिरा, उसके बाद वहाँ से वापस आया, कि रिफ्लेक्ट होने के लिए कंप्लीट जाके आने के लिए जो टाइम लगा दैट वाज 2.56 सेकेंड्स, ओके. हाउ मच इज द रेडियस ऑफ द लूनार ऑर्बिट अराउंड द अर्थ, लूनार ऑर्बिट मतलब ऑर्बिट ऑफ द मून अराउंड द अर्थ, ओके, मून का ऑर्बिट जो है अर्थ के अराउंड उसका रेडियस कितना है ये पूछा जा रहा है. ये जो जाने का डिस्टेंस है उसे हम आर कंसिडर करेंगे, वापस आने का डिस्टेंस आर, और ये आर जो है ये ही है रेडियस ऑफ द लूनर ऑर्बिट. सो ट्वाइस ऑफ आर, हमें पता है डिस्टेंस स्पीड इनटू टाइम. अब यहाँ पे डिस्टेंस है 2r, स्पीड जो है हमेशा याद रखना है लेज़र मतलब ये ईएम वेव्स के सोर्स में से एक है, ओके, और ईएम वेव्स में हमेशा जो स्पीड ऑफ लाइट होता है वैक्यूम में वो होता है 3.8 × 10⁸ मीटर्स पर सेकेंड. तो यहाँ पे भी स्पीड हमें 3 × 10⁸ मीटर्स पर सेकेंड कंसिडर करना है. टाइम पीरियड जो है वो है 2.56 सेकेंड्स में ही दिया है. व्हेन वी सॉल्व दिस, सॉल्व करने के बाद इसका वैल्यू आता है आर इज इक्वलेंट टू 3.84 × 10⁵ किलोमीटर्स, ओके. तो बेसिकली ये था वैल्यू ऑफ रेडियस ऑफ लूनर ऑर्बिट. हमेशा जब रिफ्लेक्शन फ्रॉम सरफेस के बाद अगर सुनाई देता है तभी डिस्टेंस जो है वो पूरा लेना है जाने का भी और आने का भी फॉर कैलकुलेटिंग दिस फॉर्मूला. अभी नेक्स्ट क्वेश्चन सिमिलर टाइप का क्वेश्चन है, यहाँ पे भी रिफ्लेक्शन वाला ही है. जहाँ पे देखो, सबमरीन इज इक्विप्ड विद अ सोनार, द टाइम डिले बिटवीन जनरेशन ऑफ अ पल्स, ओके, एंड इट्स एको आफ्टर रिफ्लेक्शन फ्रॉम एन एनिमी सबमरीन इज ऑब्जर्व टू बी 80 seconds. इफ द स्पीड ऑफ द साउंड इन वाटर इज गिवन दिस, वॉट इज द डिस्टेंस ऑफ द एनिमी सबमरीन. तो यहाँ पे एनिमी सबमरीन हुआ और यहाँ पे जो है सोनार से रेस जा रहा है. तो बेसिकली यहाँ पे कह रहा है कि सबमरीन से गया वापस लौटा, ओके, ये जो डिस्टेंस हम आर कंसिडर करेंगे, सो 2r वापस से डिस्टेंस विल बी, स्पीड दिया है 1460 meters, इंटू टाइम जो है 60 seconds है, और r हमें पता चलेगा दैट इज द डिस्टेंस ऑफ द एनिमी सबमरीन फ्रॉम द सोनार. तो ये जो था ये मेथड था. अभी वॉल्यूमेट्रिक का क्वेश्चन है, यहाँ पे बोला है कि अ ड्रॉप ऑफ ऑलिव ऑयल ऑफ रेडियस 0.3 mm. सो फर्स्ट इज ये है रेडियस ऑफ ड्रॉप. Into a nearly circular film of radius 12 centimeter. This is radius of film. Estimate the molecular size of olive oil. हमेशा जब molecular size की बात करते हैं तो उसका मतलब होता है
थिकनेस। यहाँ पर डायरेक्ट फॉर्मूला है, टी विल बी इक्वेलेंट टू एन वी अपॉन ए एन टू 400, और ये सेंटीमीटर में आता है। अभी यहाँ पे एक चीज़ इम्पॉर्टेंट होती है कि जो वॉल्यूम होता है वो ड्रॉप का होता है और एरिया जो होता है वो फिल्म का होता है। 400 हम तभी लेंगे जब क्वेश्चन में दिया रहेगा कि कॉन्सेंट्रेशन इज 1/400 सेंटीमीटर क्यूब, जो बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन में आएगा। तो यहाँ पे 400 हम नहीं कंसिडर करेंगे। नंबर ऑफ ड्रॉप्स नहीं दिया हुआ हो तो उसे 1 कंसिडर करना है। अभी यहाँ पे सिर्फ बचा है वॉल्यूम ऑफ ड्रॉप डिवाइडेड बाय एरिया ऑफ फिल्म। अभी ये ड्रॉप जो है वो स्पेरिकल है, तो वॉल्यूम इज 4/3 पाई आर क्यूब। आर जो है रेडियस ऑफ ड्रॉप द होल क्यूब, और नीचे एरिया ऑफ फिल्म है, फिल्म जो है वो है पाई आर स्क्वायर, और आर इज रेडियस ऑफ फिल्म द होल स्क्वायर। उसके बाद ये जो मिलीमीटर में दिया है बेसिकली उसे सेंटीमीटर में कन्वर्ट करके लिखना है। 0.3 mm दिया है तो इट कैन ऑल्सो बी रिटन एज 0.03 सेंटीमीटर, और 12 सेंटीमीटर जो सेंटीमीटर में ही दिया है तो डायरेक्टली उसे सब्स्टिट्यूट करना। यहाँ पे जो वैल्यू आ जाएगी एंडिंग में, इट इज़ नथिंग बट द मॉलिक्यूलर साइज ऑफ द ऑलिव ऑयल। नेक्स्ट क्वेश्चन इज 10 ड्रॉप्स ऑफ ऑलिक एसिड। सो यहाँ पे नंबर ऑफ ड्रॉप्स दिया है, ऑफ कॉन्सेंट्रेशन 1/400 ये भी टर्म दिया है, आर ड्रॉप्ड ऑन अ वाटर सर्फेस। द सर्क्यूलर फिल्म दस प्रोड्यूस्ड हैज रेडियस 10 cm। तो ये रेडियस ऑफ फिल्म है। ओके, फाइंड द मॉलिक्यूलर साइज, मतलब थिकनेस की बात कर रहे हैं, टी की वैल्यू फाइंड करना है। इफ रेडियस ऑफ ईच ड्रॉप इज 1.4 mm, या फिर इसे हम डायरेक्टली लिखें 0.14 cm, और ये है रेडियस ऑफ ड्रॉप। अब डायरेक्टली फॉर्मूला डाल दो, थिकनेस विल बी एन इन टू वी ऑफ ड्रॉप अपॉन ए ऑफ फिल्म इन टू 400। ये सेंटीमीटर में सोल्यूशन आएगा बेसिकली। एन यहाँ पे दिया है ऑलरेडी, 10 ड्रॉप्स है, वॉल्यूम ऑफ ड्रॉप हमें पता है 4/3 पाई इन टू 10³। यहाँ पे 10 0.14³, एरिया ऑफ फिल्म विल बी पाई इन टू आर स्क्वायर, दैट इज 10² ऑन सब्सटीट्यूटिंग बेसिकली हमें वैल्यू मिल जाता है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ द साइज ऑफ द न्यूक्लियस, ब्रैकेट में दिया है साइज ऑफ द न्यूक्लियस कितना है, ओरिजिनली 10^-15 m, स्केल्ड अप। स्केल्ड अप मतलब ही होता है इंक्रीज्ड। ओके, अगर साइज ऑफ द न्यूक्लियस 10^-15 m से इंक्रीज किया है अप टू द टिप ऑफ अ शार्प पिन, दैट इज 10^-5 m कर दिया। ओके, इज इंक्रीज टू 10^-5 m। तो ये सारा पॉइंट जो है ये इम्पोर्टेंट नहीं है, ऐसे ही लिखा है। देन वॉट रफली इज द साइज ऑफ द एटम। तो हम पहला जो न्यूक्लियस का साइज था वो 10^-15 m था, अभी इंक्रीज होकर 10^-5 m हुआ है। पहले एटम का साइज कितना था, इट इज 10^-10 m, ये याद रहना चाहिए कि एटम का साइज जो है रेडियस ऑफ एटम वो 10^5 टाइम्स है रेडियस ऑफ न्यूक्लियस। ये रिलेशन इम्पॉर्टेंट है, फिजिक्स में भी एटम्स चैप्टर में आ जाएगा वापस से। सो यहाँ पे 10^-10 m से ये बिफोर है। ओके, ये आफ्टर स्केलिंग या फिर आफ्टर इंक्रीजिंग, इसका पता नहीं इंक्रीज होके क्या होगा। क्रॉस मल्टीप्लाई जब हम करेंगे तभी पता चलेगा कि 10^-10 + 5, ओके, +15, 10^, या फिर हम इसका साइज ऑफ न्यूक्लियस कंसिडर ना करें तो डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हैं 10^10 m, ये सोल्यूशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, द एज ऑफ द यूनिवर्स विच इज देयर इज अबाउट 10^17 years, वेर एज द मैनकाइंड हैज एग्जिस्टेड फॉर 10^9 years। फॉर हाउ मैनी सेकेंड्स वुड द मैन हैव एग्जिस्टेड इफ द एज ऑफ द यूनिवर्स वर 1 day। तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं बेसिकली,
कंपैरिजन दिया कि एज ऑफ द यूनिवर्स हम ए यू लिखते हैं और एज ऑफ द मैनकाइंड हम ए एम लिखते हैं. ये बिफोर है ओके और ये आफ्टर है. बिफोर जो है उसका एज ऑफ द यूनिवर्स 10^17 ईयर्स है. बेरस द मैनकाइंड का 10^9 ईयर्स दिया है. फॉर हाउ मैनी सेकेंड्स ओके मैन वुड हैव एग्जिस्टेड अगर एज ऑफ द यूनिवर्स वन डे हो जाए तो बाद में क्या हुआ. एज ऑफ द यूनिवर्स वन डे तो मैन का कितना होगा. क्रॉस मल्टीप्लाई जब हम करेंगे तो बेसिकली सबको कॉमन यूनिट्स में रखना है. यहाँ पे ईयर्स है तो यहाँ पे भी डेज में आएगा. अगर हमें सेकेंड्स में चाहिए आंसर तो ये वन डे को हम डायरेक्टली सेकेंड्स में लिख सकते हैं 8640 सेकेंड्स ओके. वन डे डायरेक्टली 8460 सेकेंड्स में कन्वर्ट कर सकते हैं. जब हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो जब एक्स की वैल्यू आएंगी वो डायरेक्टली सेकेंड्स में आएगी. ईयर्स कैंसिल आउट होंगे क्रॉस मल्टीप्लाई करते वक्त. उसके बाद इफ़ अ ह्यूमन हार्ट बीट्स वंस इन एवरी 0.8 सेकेंड्स ओके फाइंड द नंबर ऑफ टाइम्स इट हैज़ बीटन इन द लाइफ ऑफ अ 10 ईयर ओल्ड बॉय. तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, ये लाइन में ही बता रहे हैं कि 0.8 सेकेंड्स में ह्यूमन हार्ट कितनी बार बीट हो रहा है. वंस मतलब इसे वन कंसिडर करो, वन टाइम्स ओके. फाइंड द नंबर ऑफ टाइम्स इट हैज बीटन इन द लाइफ ऑफ अ 10 ईयर. अगर 10 ईयर दिया है तो यहाँ पे एक्स टाइम्स वो बीट करेगा हार्ट ओके. हार्ट बीट्स अभी ईयर और सेकेंड्स को एक साथ नहीं लिख सकते तो 10 ईयर को हम कन्वर्ट करेंगे टू सेकेंड्स. सो 10 ईयर दिया है तो ईयर जो है उसे हम मल्टीप्लाई करेंगे विद द डेज 365 डेज या फिर 365.25 एक्यूरेट रहने के लिए. और इसे डेज में हुआ कन्वर्ट, हमें पता है डे को सेकेंड्स में कन्वर्ट करना है तो मल्टीप्लाई बाय 8640 तो ये सेकेंड्स में आया. तो दिस एंटायर थिंग विच इज़ देयर इज इन सेकेंड्स. अभी इसे क्रॉस मल्टीप्लाई जब हम करेंगे तो हमें नंबर ऑफ टाइम्स दी हार्ट वुड बीट वो आ जाएगा आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन है द ट्रू वैल्यू ऑफ अ पर्टिकुलर लेंथ इज गिवन एज 4.283 सेंटीमीटर. तो ट्रू वैल्यू दिया है उसके बाद तीन मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट हम यूज़ करते हैं. यहाँ पे हम लिख देते हैं कौन से तीन इंस्ट्रूमेंट्स हैं, ए बी और सी. ए पे जो मेजर हो रहा है वो है 4.1 सेंटीमीटर, बी पे 4.24 सेंटीमीटर, सी पे 4.093 सेंटीमीटर. यहाँ पे कह रहे हैं कि बेसिक वाला जो लिया है वो है 4.283 सेंटीमीटर. अरेंज दीज रीडिंग्स इन द इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एक्यूरेसी एंड प्रिसीजन. सो एक्यूरेसी के बेसिस पे पहले लिखना है और बाद में प्रिसीजन के बेसिस पे और इंक्रीजिंग ऑर्डर के हिसाब से लिखना है. सबसे ज़्यादा एक्यूरेट होगा जो वैल्यू ट्रू वैल्यू से मैच होगा. सो 4.283 से मैच ज़्यादा हो रहा है दिस वैल्यू, सो दिस इज मोस्ट एक्यूरेट. 4.24 ज़्यादा एक्यूरेट है, उससे थोड़ा कम एक्यूरेट इज 4.1 और उससे ज़्यादा कम है 4.093. ये डिक्रीजिंग ऑर्डर है, अगर हम इंक्रीजिंग में लिखें तो इट इज़ 4.24, 4.1 एंड 4.093. उसके बाद प्रिसीजन, प्रिसीजन में ज़्यादा हम क्लोजेस्ट वैल्यू नहीं देखते, रादर वी सी की ज़्यादा डेसिमल पॉइंट्स जो है ओके जहाँ पे है वो ज़्यादा प्रिसाइज है. तो सी वाला ज़्यादा प्रिसाइज है 4.093, उसके बाद ज़्यादा प्रिसाइज 4.24 और लास्ट में 4.1. तो दोनों एक्यूरेट भी है और प्रिसाइज भी है, ऐसे दोनों को कंपेयर करके देखें तो 4.24 ही है.
So, which is accurate as well as precise, it is 4.24 centimeters. So, this is the most reliable for measuring the length. उसके बाद मोस्ट एक्यूरेट रीडिंग पूछा है यहाँ पे. एक्यूरेसी हमेशा देखते हैं कि सबसे क्लोज जो है ट्रू वैल्यू के सामने, ओके, वो ज़्यादा एक्यूरेट है. 6 सेंटीमीटर और 6.28 सेंटीमीटर में काफ़ी लंबा गैप है ऑफ 0.28 सेंटीमीटर. ये कैसे फाइंड आउट किया? बेसिकली हम सब्ट्रैक्ट करेंगे 6 सेंटीमीटर से 6.28 को. जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें आता है 0.28. कंसिडर हमने बड़े को छोटे से ही सब्ट्रैक्ट किया है, ओके. सबसे कम जिसका डिफरेंस होता है ट्रू वैल्यू से वो ज़्यादा एक्यूरेट है. 6.5 माइनस 6.28 जब हम करेंगे तो बेसिकली हमें वैल्यू आता है 0.22 सेंटीमीटर. 5.99 से 6.28 को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें आता है 0.29 सेंटीमीटर. एंड 6.0 सेंटीमीटर से 6.28 वापस से सेम टाइप है, सब्ट्रैक्ट करने पर आता है 0.28 सेंटीमीटर. तो यहाँ पे सबसे कम डिफरेंस यही है एंड सबसे ज़्यादा एक्यूरेट रीडिंग 6.5 सेंटीमीटर ही है. नेक्स्ट, ये एनसीईआरटी से क्वेश्चन है. यहाँ पे पूछा है कि दो क्लॉक्स आर बीइंग टेस्टेड, ओके. दो क्लॉक्स का टेस्ट हो रहा है और स्टैंडर्ड क्लॉक हमने एक कंसिडर किया है, उसके अगेंस्ट ये टेस्टिंग हो रही है. 12 o'clock नून का जो टाइमिंग है उसके बेसिस पे क्लॉक वन का जो टाइमिंग का मेजरमेंट है दिया है और क्लॉक टू पे दिया है. यहाँ पे पूछा है कि सबसे प्रीसाइज कौन सा है. प्रिसीशन में हम नहीं देखते कि वेदर इट्स मैचिंग विद द ट्रू वैल्यू, ये 12 o'clock के साथ मैच हो रहा है या नहीं. हम ये देखते हैं कि दोनों रीडिंग्स के बीच का डिफरेंस सबसे कम किस में है. तो अगर हम इन दोनों रीडिंग्स को देखें और सब्ट्रैक्ट करें तो इनका रीडिंग का डिफरेंस जो है वो है 1 मिनट 1 सेकेंड. लेकिन यहाँ पे जो डिफरेंस हम देखेंगे वो है 47 सेकेंड्स. तो ये जो डिफरेंस है वो कम है, इसलिए क्लॉक ज़्यादा प्रीसाइज है रादर देन क्लॉक वन. वैसे ही हम बाकी रीडिंग बाकी इंटरवल्स का भी डिफरेंस देखें तो भी सेम आता है डिफरेंस. इस ये क्लॉक वन से काफ़ी कम होता है, इसलिए क्लॉक टू इज़ मोर प्रिसाइज. नेक्स्ट इज रिलेटिव एरर और परसेंटेज एरर को कैलकुलेट करना है ऑन द बेसिस ऑफ दीज वैल्यूज विच आर गिवन. पहले तो फॉर्मूला लगता है, मीन वैल्यू फाइंड करते हम एक्स मीन, जिसमें हम ये सारे जो टर्म्स हैं इसे ऐड करते हैं एंड डिवाइड बाय दी नंबर ऑफ टर्म्स हम ले रहे हैं. तो 2.63 प्लस 2.56 प्लस 2.42 प्लस 2.71 प्लस 2.80, ये कितने हैं? दिस इज 1, 2, 3, 4 एंड 5. सो एवरेज मतलब इसे डिवाइड बाय 5 करते हैं. उसके बाद ये जो वैल्यू आता है ये होता है एक्स मीन का वैल्यू. ये जो वैल्यू हमें आता है यहाँ पे 2.624. उसके बाद हमें बेसिकली फाइंड करना है, दिस इज़ नोन एज द ट्रू वैल्यू, ओके. ये ट्रू वैल्यू हमें मिला है. अभी हमें एब्सोल्यूट एरर फाइंड करना है. एब्सोल्यूट एरर हम ऐसे फाइंड करते हैं, डेल्टा एक्स वन विल बी इक्विवेलेंट टू एक्स वन या फिर एक्स मीन माइनस एक्स वन. एक्स मीन जो आया है वो है 2.624 और एक्स वन जो है वो ये है 2.63. जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो बेसिकली हमें वैल्यू आएगा. वैसे ही हम डेल्टा एक्स टू फाइंड करेंगे. जब हम डेल्टा एक्स टू फाइंड करेंगे तो हमें और वैल्यू आएंगी, डेल्टा एक्स थ्री होगा. उसके बाद हम डेल्टा एक्स फाइंड करेंगे मेन वाला, जिसमें हम ऐड करेंगे डेल्टा एक्स वन को एक्स टू, सिमिलरली डेल्टा एक्स फाइव तक, वी डिवाइडेड बाय 5. ओके, पूरा जो है इसे पूरा 5 से डिवाइड करना है क्योंकि 5 टर्म्स दिए हैं
और ये वैल्यू हमें आती है 0.1072। ये होता है एरर, या फिर हम एब्सोल्यूट मीन एरर कह सकते हैं, एब्सोल्यूट मीन एरर। उसके बाद लेकिन यहाँ पे पूछा तो है रिलेटिव एरर। रिलेटिव एरर का मतलब होता है, यहाँ पे देखो, रिलेटिव एरर डेल्टा एक्स मीन डिवाइडेड बाय एक्स मीन, ये जो वैल्यू होता है ये रिलेटिव एरर होता है। परसेंटेज एरर होता है रिलेटिव एरर मल्टीप्लाइड बाय 100। जब हम रिलेटिव एरर को 100 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें डायरेक्टली परसेंटेज एरर आ जाता है। तो ये जो थे, ये एरर से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस एक में ही था। इसके बाद ये जो है ये प्लस और माइनस एक के नीचे एक ही है। ओके, यहाँ पे दिया है ये क्वेश्चन में, एक्स वन इज 100 प्लस माइनस 0.1 एंड एक्स टू इज 90 प्लस माइनस 0.1। तो इनका डिफरेंस फाइंड करना है। हमेशा याद रखना है कि एरर्स आर ऑलवेज एडेड, इधर सब्ट्रैक्ट करो या ऐड करो, एरर्स आर ऑलवेज एडेड। तो ये क्वेश्चन में भी डिफरेंस पूछा है, लेकिन एरर्स जो है 0.1 और 0.1, ये जो है वो 0.2 हो जाएगा, प्लस माइनस आगे रखो। ओके, ये जो है एक्स वन माइनस एक्स टू हम कर रहे हैं उसका सल्यूशन है। 100 माइनस 90 कितना होगा? 10। एरर साइड होगा लेकिन जो ट्रू वैल्यू है वो सब्ट्रैक्ट होगा। सो ये टोटल हमें आया इन द यूनिट्स ऑफ सेंटीमीटर। जो दिया है यूनिट्स वही लिखना है। तो दिस वॉज द वे इन विच वी नीड टू फाइंड द डिफरेंस। ऐड करना होगा तो बेसिकली 100 प्लस 90 होगा 190 प्लस माइनस 0.2। तो एरर ऐड ही होंगे इरिस्पेक्टिव ऑफ व्हाट वी डू। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, द परसेंटेज एरर इन द मेजरमेंट ऑफ वोल्टेज इज गिवन एज 3%। इसका मतलब है डेल्टा वी अपॉन वी की वैल्यू हमें मल्टीप्लाइड बाय 100, इसकी वैल्यू हमें 3% दिया है। इन द एंड द एरर इन द मेजरमेंट ऑफ करेंट, करेंट मतलब डेल्टा आई अपॉन आई की वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय 100, इसकी वैल्यू हमें 2% दिया है। द परसेंटेज एरर इन द मेजरमेंट ऑफ रेजिस्टेंस, सो डेल्टा आर अपॉन आर इंटू 100 फाइंड करना है। हमें पता है वी इक्वल इंटू आई इंटू आर, सो वी को ऐसे लिख सकते हैं डेल्टा वी बाई वी इंटू 100 विल बी इक्वल टू डेल्टा आई अपॉन आई इंटू 100, और मल्टीप्लीकेशन को डायरेक्टली ऐड लिख सकते हैं डेल्टा आर बाय आर इंटू 100। सो ये दिया है 3 विच इज इक्वल टू 2। ओके, प्लस, या फिर पहले ही फॉर्मूला को हम ऐसे लिखें जिसे फाइंड करना है वो एक साइड पे लिखो, नहीं तो सब्ट्रैक्शन और एडिशन साइंस में मिस्टेक हो सकती है। आर विल बी वी अपॉन आई। अभी जब हम एरर फाइंड करते हैं तो डिवीजन में हम सब्ट्रैक्शन का टर्म नहीं लेते, डायरेक्टली ऐड करते हैं। सो डेल्टा आर बाय आर का परसेंटेज विल बी डेल्टा वी बाय वी का परसेंटेज प्लस, यहाँ पे सब्ट्रैक्शन नहीं ऐड ही लेंगे, डेल्टा आई अपॉन आई इंटू परसेंटेज। इसका वैल्यू 3 है और इसका वैल्यू 2 है, ये नेट हमें परसेंटेज में आएगा 5%। सो दिस इज द वैल्यू ऑफ परसेंटेज एरर इन द मेजरमेंट ऑफ रेजिस्टेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, द लीस्ट काउंट ऑफ अ स्टॉप वॉच इज 1/5 सेकेंड्स। ओके, लीस्ट काउंट दिया है स्टॉप वॉच का। द टाइम ऑफ 20 ऑसिलेशंस, 20 ऑसिलेशंस करने के लिए जो टाइम है वो 25 सेकेंड्स है। सो टी दिया है और नंबर ऑफ ऑसिलेशंस दिया है। लीस्ट काउंट जो दिया है उसे सेपरेट लिखो। द मैक्सिमम परसेंटेज एरर इन द मेजरमेंट ऑफ टाइम इज, सो परसेंटेज एरर इन द मेजरमेंट ऑफ टाइम डेल्टा टी विल बी इक्विवेलेंट टू लीस्ट काउंट का वैल्यू डिवाइडेड बाय टाइम पीरियड। अभी लीस्ट काउंट हमें पता है 1/5, टाइम पीरियड का खुद का फॉर्मूला होता है कैपिटल टी विल बी इक्विवेलेंट टू
time taken divided by, not time taken, number of oscillations divided by time taken. यहाँ पे number of oscillations दिया है 20, time is taken as 25. So ये जो value है ये time period की जगह पे substitute करना है. 1/5 multiplied by 5/4 आंसर आ जाएगा 0.8. सो दिस वॉज द परसेंटेज एरर और इसे 100 से मल्टीप्लाई करना है परसेंटेज एरर के लिए 0.8%. नेक्स्ट अ वायर विच इज देयर इट हैज सम मास ऑफ 0.3 प्लस माइनस 0.003 ग्राम. मास दिया है, रेडियस दिया है, लेंथ दिया है और हमें फाइंड करना है परसेंटेज एरर इन द मेजरमेंट ऑफ डेंसिटी. सो हियर वी सॉ मास दिया है, रेडियस दिया है, लेंथ दिया है वायर का. हमें पूछा है परसेंटेज एरर इन द मेजरमेंट ऑफ डेंसिटी. यहाँ पे बेसिकली वायर मतलब याद रखना है, वायर को हम इक्विवेलेंट लेंगे सिलेंडर से क्योंकि फॉर्मूलाज मैच होंगे. ओके उसके बाद जो फॉर्मूला यहाँ पे लगना है वो है वॉल्यूम का, दैट इज पाई आर स्क्वायर इनटू एल, वॉल्यूम ऑफ ए सिलेंडर के लिए. लेकिन एक और फॉर्मूला है डेंसिटी विच इज मास अपॉन वॉल्यूम. हमें डेंसिटी का रिलेशन चाहिए ना, तो वॉल्यूम का ये जो फॉर्मूला है ये यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दो, मास अपॉन पाई आर स्क्वायर इनटू एल. एक चीज़ याद रखना है कि बेसिकली पाई जैसे टर्म जो कांस्टेंट है इसका एरर जो है नहीं फाइंड आउट करते हैं हम, बेसिकली उसे वन लेके निकाल देते हैं जब हम एरर फाइंड करते हैं. अभी इसका जो एरर फाइंड करना है डेंसिटी में उसे देखो, डेल्टा रो बाय रो विल बी डेल्टा एम बाय एम प्लस जो पावर में है ओके वो आगे आएगा ट्वाइस डेल्टा आर बाय आर प्लस डेल्टा एल बाय एल. ये हो गया. उसके बाद बेसिकली हमें जो डेल्टा एम की वैल्यू दी है वो है 0.003, एम की वैल्यू दिया है 0.3 प्लस 2 मल्टीप्लाइड बाय रेडियस में दिया है 0.005 डिवाइडेड बाय यूनिट्स भी याद रखना है कि कौन से यूनिट्स दिए हैं. यहाँ पे सारे सीजीएस दिए हैं तो यहाँ पे मिलीमीटर को कन्वर्ट भी करना है, लेकिन सिंस न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर सेम टर्म्स हैं तो यूनिट्स कैंसिल आउट हो जाते हैं. फिर उसके बाद 0.5 से डिवाइड प्लस डेल्टा एल बाय एल दैट इज 0.06 डिवाइडेड बाय 6. उसके बाद व्हेन वी सॉल्व दिस बेसिकली हमें डेल्टा रो बाय रो आएगा. परसेंटेज फाइंड करना है तो बेसिकली वही वैल्यू को 100 से मल्टीप्लाई करना है और परसेंटेज मिल जाएगा. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे यूनिफॉर्म रॉड लिया है, उसकी लेंथ दी है, उसकी रेडियस दी है. इफ़ लेंथ इज मेजर्ड विद अ मीटर रॉड ओके हैविंग लीस्ट काउंट 1 mm एंड रेडियस इज मेजर्ड विद अ वर्नियर कैलिपर हैविंग लीस्ट काउंट 0.1 mm. परसेंटेज एरर इन कैलकुलेटेड वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर. सिलेंडर क्यों कहाँ है रॉड को, क्योंकि रॉड भी यहाँ पे सिलेंडर की तरह ही हम रिप्रेजेंट करेंगे. वॉल्यूम पता चला अभी, फॉर्मूला था पाई आर स्क्वायर एल, बेसिक मैथ्स के फॉर्मूलाज में भी ये कवर्ड है क्योंकि सिलेंडर काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्ट होता है कंसिडर्ड बाय वॉल्यूम के टर्म्स में. लेंथ दिया है, रेडियस दिया है और यहाँ पे लीस्ट काउंट क्यों दिया है, बेसिकली एरर के लिए दिया है. लेंथ को हमने लेंथ का लीस्ट काउंट 1 mm है, मतलब इसका रीज़न दिया है कि डेल्टा एल की वैल्यू है 1 mm और यहाँ पे वर्नियर कैलिपर रेडियस मेजर कर रहा है, मतलब डेल्टा आर रेडियस का एरर जो है वो है 0.1 mm. लेंथ की एक्चुअल वैल्यू दी है 100 cm और रेडियस की एक्चुअल वैल्यू हमें दी है 1 cm. याद रखना यहाँ पे जो है दोनों का यूनिट्स अलग है तो यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा. 100 cm को हमें बेसिकली सेंटीमीटर को नहीं मिलीमीटर को हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट करें 0.1 cm और इसे 0.01 cm. यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करें, डेल्टा वी बाय वी विल बी ट्वाइस डेल्टा आर बाय आर प्लस डेल्टा एल बाय एल. 2 मल्टीप्लाइड बाय डेल्टा आर, इसका वैल्यू है 0.01 एंड आर है 1 प्लस डेल्टा एल इज 100
और एल इज़ 0.1। तो ये सारे जब सॉल्व होंगे तो हमें बेसिकली डेल्टा वी बाई वी आएगी और परसेंटेज एरर को 100 से मल्टीप्लाई करने पे मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज द एरर इन मेजरिंग द डिस्टेंस ऑफ द प्लैनेट फ्रॉम द सन इज। तो ये जो है एरर इन मेजरिंग द डिस्टेंस फ्रॉम द प्लैनेट टू द सन है, एंड मास ऑफ द सन में जो एरर है ये मास ऑफ द सन एरर। द एरर इन मेजरिंग टाइम पीरियड ऑफ द प्लैनेट, तो टी ये जो दिया है वो डिस्टेंस दिया है। तो बेसिकली ये एक फॉर्मूला है, ग्रेविटेशन में आ जाएगा 2 पाई, ओके, आर प्लस एच द होल रेस्ट टू 3/2 डिवाइडेड बाय रूट ऑफ जी एम। ये टाइम पीरियड का फॉर्मूला है। ये फॉर्मूला से बेसिकली डायरेक्टली हम फाइंड आउट कर सकते हैं कि डेल्टा टी बाई टी टाइम पीरियड में परसेंटेज एरर कितना है, विल बी 3/2 डेल्टा, या आर प्लस एच की जगह पे डायरेक्टली डेल्टा आर बाय आर लेंगे इजी करने के लिए टर्म्स, प्लस यहाँ पे मास में एरर है, ओके, जी ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है इसलिए इसका कोई एरर नहीं है, एम मास है तो एम रेस टू 1/2 है, तो प्लस 1/2 जो रेस टू है वो सामने आता है, ओके, डेल्टा एम बाय एम इसका परसेंटेज। ये जो वैल्यू दिया है डेल्टा आर बाय आर का, इट इज़ 0.4%, और डेल्टा एम बाय एम का वैल्यू दिया है 0.6। इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो हमें डेल्टा टी बाई टी दैट इज टाइम पीरियड में परसेंटेज एरर मिल जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है मैक्सिमम परसेंटेज एरर इन द मेजरमेंट ऑफ 25 मीटर्स। हमेशा ये क्वेश्चन में कंफ्यूज हो जाते हैं कि परसेंटेज एरर मतलब क्या। परसेंटेज एरर मतलब एब्सोल्यूट एरर डिवाइडेड बाय मेन वैल्यू इंटू 100। यहाँ पे एरर कैसे फाइंड करते हैं हम, लीस्ट काउंट से, ओके, लीस्ट काउंट जितने जीरो है उतने 0.001, ऐसा नहीं आएगा, रादर जितने जीरो है बेसिकली दो जीरो है तो 0.01 ये होता है उसका लीस्ट काउंट, जितने जीरो है उतने ही डेसिमल पॉइंट के बाद यहाँ पे टर्म्स होने चाहिए और 0.1 के टर्म्स होने चाहिए। मेन वैल्यू जो है वो बेसिकली एब्सोल्यूट एरर जो है लीस्ट काउंट 0.01 है, मेन वैल्यू वो बेसिकली 25 होना चाहिए और मल्टीप्लाइड बाय 100, 25 ones are 25 fours are, तो वैल्यू होगा 0.04%। सो दिस इज़ द परसेंटेज एरर।